जम्मू में स्थित शिव की शिवखोड़ी गुफा, जहां आज भी साक्षात भगवान शिव वास करते हैं, यह पवित्र गुफा 150 मीटर लंबी है। इस गुफा के अंदर भगवान शिव का 4 फीट ऊंचा शिवलिंग है। इस शिवलिंग के ऊपर पवित्र जल की धारा सदैव गिरती रहती है। मान्यता है कि इस मंदिर में भगवान के दर्शन करने से मनुष्य मरने के बाद स्वर्ग जाना तय है। शिवखोड़ी एक ऐसी अलौकिक और अद्भुत गुफा है जिसमें भगवान शिव अपने पूरे परिवार के साथ वास